एक बार आनंद ने बुद्ध से पूछा कि मैं आपको सोते हुए देखता हूँ। वर्षों आनंद बुद्ध के साथ रहा। तब उसे यह धीरे धीरे अनुभव हुआ कि कुछ भेद है। 40 साल बुद्ध के साथ रहा। 40 साल बुद्ध की सेवा में रत रहा, सुबह से लेकर रात तक। जब तक बुद्ध सो न जाएं, जब तक वह बिस्तर पर न चले जाएं। जिस कक्ष में बुद्ध सोएं वहीं सोता था। रात कब ज़रूरत पड़ जाए, कभी नींद ना आती होगी, कभी नींद देर से आती होगी, तो बुद्ध को सोया हुआ देखता रहता था। वर्षों बाद यह ख्याल आया कि थोड़ा सा भेद मालूम पड़ता है, मगर वह भी धुंधला धुंधला। बुद्ध से उसने पूछा, मेरे सोने में और आपके सोने में भी क्या कुछ भेद है? खैर, जागने में तो मेरे और आपके भेद है। मुझे कोई गाली दे तो दुख होता है, क्रोध होता है। आपको कोई गाली दे तो क्रोध नहीं होता, दुख नहीं होता। एक बार एक आदमी ने आपके ऊपर आकर थूक दिया था, तो मैं आग बबूला हो गया था। थूका तो उसने आप पर था, लेकिन मैं भभक उठा था। मेरा पुराना क्षत्रियपन जाग उठा था। अगर मेरे हाथ में उस वक्त तलवार होती तो मैं उसकी गर्दन काट देता, लेकिन गर्दन काटने का विचार तो मेरे भीतर तलवार की तरह कौंध गया था। वह तो आपकी तरफ देखकर मैं चुप हो गया। किस तरह आपने अपने आप को चुप रखा, यह आज भी कहना कठिन है। एक क्षण को तो आप भी भूल गए थे, मगर फिर ख्याल आया था, संकोच आया था कि आपसे आज्ञा ले लूं, फिर इसे जवाब दूं। लेकिन आपने सिर्फ चादर से थूक को पोंछ लिया था और उस आदमी से कहा था, भाई कुछ कहना है तो कहो। तब तो मैं और भी चौंका था। तब मुझे भेद दिखाई पड़ा था। मैं तो आग में जल उठा था। मैं तो भूल ही गया था सन्यास वगैरह। मैं तो भूल ही गया था ध्यान। मैं तो भूल ही गया था सारा ज्ञान। एक क्षण में वर्ष वर्ष सब बिखर गए। मैं वही का वही था और आपसे पूछा था, क्या इस आदमी को सज़ा दूं? यह आदमी सज़ा का हकदार है, इसको दंड तो मिलना ही चाहिए। तो आप हंसे थे और आपने कहा था, उसके थूकने से मैं इतना परेशान नहीं जितना तेरे दुखी और परेशान होने से परेशान हूँ। यह तो अज्ञानी है, क्षम्य है, मगर तू तो इतने दिन से ध्यान की चेष्टा में लगा हुआ है। अभी तेरा ध्यान इतना भी नहीं पका। यह मनुष्य कुछ कहना चाहता है, तू थूकने को देख रहा है। यह कुछ ऐसी बात कहना चाहता है जो शब्दों से नहीं कही जा सकती। ऐसा ऐसा अक्सर प्रेम में और घृणा में हो जाता है। इतने गहरे भाव हैं कि शब्द नहीं आते। किसी से प्रेम होता है तो तुम गले लगा लेते हो।